गाइस तो डब्बे पे डब्बा और एक डब्बा जो बाकी था आने वाला वो था हमारा प्यारा कीबोर्ड। ठन ठड़ैन, तो वो भी आ चुका है हमारे पास। तो आप सोच रहे होगे कि हेडफोन लगा के क्यों वीडियो शूट कर रहा है, क्योंकि रिव्यू में आपने देखा कि इसका नॉइज़ कैंसिलेशन बहुत ही तगड़ा है और मेरे सब्सक्राइबर को प्रॉब्लम रहती है कि भाई आउटडोर वॉइस बहुत आता है। तो इसीलिए अब हमारी दर वीडियो इस माइक से शूट होगी, तो आउटडोर जो नॉइस है वो 80 to 70% रिड्यूस होती रहेगी। तो उस सब को तो कर देते साइड में, लेकिन हमने मंगाया है कॉस्मिक बाइट वेंथ कीबोर्ड, फुल मैकेनिकल कीबोर्ड गाइस। तो इसके स्पेसिफिकेशन फटाफट पढ़ लेते हैं। तो ये कीबोर्ड है जो हमारा फुल साइज़ कीबोर्ड है, 104 की के साथ आता है, ऑल की एंटी घोस्टिंग। अब जिसको एंटी घोस्टिंग का मीनिंग नहीं पता उसको मैं समझाता हूँ। अब ना कार्तिक बाबा का ज्ञान ले लो, ठीक है। तो अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि एक्चुअली में जो घोस्ट हंटिंग होती है वो क्या होती है, ठीक है। मतलब ऑल की एंटी घोस्टिंग ये लोग लिख रहे हैं, तो ये क्या होती है। अभी जैसे कि मैंने सारी फिंगर दबाई तो सारी रजिस्टर हो रही है, ठीक है। तो ये आपने देख ही लिया, तो इसको ही बोलते हैं एंटी घोस्टिंग। अरे सारी की रजिस्टर करने में ये देखो सारी ही की रजिस्टर हुई है, तो बेसिकली इसको ही घोस्ट हंटिंग बोलते हैं। तो एंटी घोस्टिंग का मतलब तो आपने प्रॉपरली समझ ही लिया होगा कि क्या होती है एंटी घोस्टिंग, ओके। और फिर ये जो हमारा कीबोर्ड है वो ऑटोमा ब्लू स्विच के साथ आता है। तो अब आप लोग सोचोगे कि ये ऑटोमा क्या है, तो ऑटोमा, रेड चेरी, डिफरेंट कंपनीज है जो डिज़ाइन करती है। आपके लिए इतना ही सिंपल तरीके से समझने के लिए, तो रेड आपने ब्लू चेरीज का नाम सुना होगा, वैसे ही आउटम्यू जो है वो हमारे बजट कीबोर्ड के लिए कीज़ को डिज़ाइन करती है। फिर हमारे पास है मैकेनिकल कीज़। हाँ, मैकेनिकल कीबोर्ड में मैकेनिकल्स की नहीं होगी तो क्या होगी। और MCU फ्रॉम ताइवान, मतलब जो इसका MCU है वो ताइवान से डिज़ाइन हो गया है। वो तो सब कहने करने की बात है, आप लोगों को पता है। और क्या मिलता है हमें बॉक्स के ऊपर, स्विच टू गॉड मोड। ओ हो भाई, गॉड मोड पे स्विच करते हैं, मतलब भाई ब्रांडिंग कर लो। और फिर हमारे साथ है वेलोसिटी गेमिंग का भी, ट्रस्ट बाय दिस द बेस्ट। तो ये वेलोसिटी गेम है, पता नहीं, मैं तो इस गेमिंग को जानता नहीं हूँ, लेकिन इन लोगों का ट्रस्ट है इस कीबोर्ड में। तो फटाफट से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं गाइस। तो इसे अनबॉक्स कर लेते हैं फटाफट। ओ, क्योंकि पहले ना मैं ऑन कैमरा ही इसको अनबॉक्स कर लेता था तो वैसे कुछ फील आती नहीं थी। और ये हमारा डब्बा खुल चुका है और भाई बहुत भारी है ये कीबोर्ड। तो ये हमारा कीबोर्ड निकल गया और ये हमारे इंस्ट्रक्शन मैन्युअल। और ये क्या है, हमारा एक की कैप, की रिमूवल भी कह सकते हैं इसे आप, की चेंज कर सकते हो अगर कोई की मतलब की को आपको रिमूव करना है या रिप्लेस करना है। तो बेसिकली यही था डब्बे में और कुछ नहीं, आपको ये सब बता देता हूँ। ये है वेलोसिटी गेमिंग वाले और बस यही था अनबॉक्सिंग में। अब डायरेक्ट मेन पे आते हैं गाइस। अनबॉक्सिंग का आज नया एंगल ट्राई किया। पहले इस दोनों को हम साइड पे कर देते हैं और ये रहा हमारा भारी भरकम मैकेनिकल कीबोर्ड। ये पन्नी निकाल देते और भाई साहब देख सकते हो, ये आवाज़ देखनी इसकी। और ही क्या बोलूँ मैं, तो ये कॉस्मिक बाइट का जो वेंथ है ये फुल साइज़ कीबोर्ड है। इसमें हमें गाइस 104 कीज़ का सपोर्ट मिलता है और ये लोग
क्लेम करते हैं कि 50 बिलियन ऑपरेशन इस पे हो सकते हैं। तो अभी से शुरू कर दे क्या? नहीं, ये इम्पॉसिबल है, लेकिन कंपनी का दावा है कि बहुत टाइम तक चलेगी ये, कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आती। तो कंपनी बोल रही है तो मान लेते हैं। और इसमें हमें 20 रेनबो ब्रीथिंग मोड मिलते हैं, अलग अलग तरीके से रेनबो ब्रीथिंग मोड मिलते हैं। और इससे हम कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। बस आपको FN+INS दबाना है और फिर हम उसको हमारी तरीके से भी चेंज कर सकते हैं। और हमारी जो मैनुअल है उसमें अलग अलग गेम के लिए अलग अलग दिया गया है, जैसे कि हम FN+1 दबा के कर सकते हैं, FN+2, FN+3 और 8 तक कस्टमाइजेबल हमें लाइटिंग दी जाती है। और भाई इसका गेमिंग रिव्यू बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन गेमिंग में मैं आपको बता दूँ इतना कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है, आप कोई भी कीबोर्ड ले सके। हाँ, लेकिन सिंपल कीबोर्ड से तो मैकेनिकल का कीबोर्ड आपको अच्छा ही सपोर्ट प्रोवाइड करता है, क्योंकि आपका जो एक्सपीरियंस होगा वो नेक्स्ट लेवल होगा। लेकिन आपके पास स्किल नहीं है तो ब्रो सॉरी। तो और इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात कर लेते हैं। बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो मैं भूल ही गया। तो गाइस, पूरा ऊपर से ये जो प्लेट है पूरी मेटल की बनी हुई है, जिसमें कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग है। जो पीछे है हमारा पूरा प्लास्टिक का बनाया हुआ है, और यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं। मतलब अगर आपको थोड़ा ऊपर से रिस्ट सपोर्ट चाहिए तो ये प्रोवाइड कर देंगे। और ये जो हमारी वायर है वो ब्रेडेड वायर नहीं है अगेन, लेकिन गाइस PVC वायर है, पॉलीविनाइल क्लोराइड वायर, और इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो मतलब वैसे तो आपको कोई दिक्कत होने नहीं वाली, ठीक है। तो बस गाइस, अब आप जाइए सीधे गेमिंग रिव्यू पे में, और वहाँ से आपको पता चलेगा कि गेमिंग एक्सपीरियंस कैसा है। Lights out. Anyone else? I'll handle this. Joke's over! You're dead! I'm back. तो गाइस, यही टेस्टिंग की कीबोर्ड की मैं मिलूँगा आपको एक नए गेम प्ले में। तब तक के लिए बाय बाय।